Hello friends, in this video I am going to tell you 15 amazing facts about animals. Let's start. First, cats spend their 65% of life in sleeping. Means बिल्लियाँ अपना 65% जीवन सोने में बिताती हैं. Second, bullets cannot penetrate through hippopotamus body. मीन्स दरियाई घोड़े के शरीर में बंदूक की गोली नहीं घुस सकती. थर्ड, एन अडल्ट जिराफ किक कैन किल अ लायन. मीन्स एक युवा जिराफ की किक से एक शेर भी मर सकता है. वो इतना तेज किक करता है कि शेर भी मर सकता है. फोर्थ, एलिफेंट्स आर द ओनली एनिमल्स दैट कांट जंप. हाथी सिर्फ वो जानवर हैं जो कूद नहीं सकते. फिफ्थ, अ जैगुआर कैन सी इन द डार्क 6 times बेटर देन ए ह्यूमन. मीन्स एक जैगुआर अंधेरे में भी इंसान से 6 गुना ज़्यादा अच्छे से देख सकता है. सिक्स्थ, सी हॉर्सेस हैव नो टीथ एंड स्टमक. मीन्स सी हॉर्सेस के ना दांत होते हैं और ना ही पेट. सेवेंथ, याक इज एन एनिमल विच हैज़ हेयर ऑफ गॉट, हेड ऑफ ए काउ, टेल ऑफ ए हॉर्स एंड इट ग्रंट्स लाइक अ पिग. मीन्स याक एक ऐसा जानवर है जिसके बाल बकरी की तरह होते हैं, सर गाय के जैसा, पूंछ घोड़े के जैसी, और जब वो हुंकारता है तो सुअर के जैसे आवाज़ निकालता है. मीन्स याक इज एन ओनली एनिमल विच हैज़ 4 क्वालिटीज़. एट्थ, नोज प्रिंट्स ऑफ डॉग्स आर यूनिक लाइक फिंगरप्रिंट्स ऑफ ह्यूमंस. मीन्स कुत्ते के नाक के निशान जो होते हैं प्रिंट्स, वो एकदम अलग होते हैं जैसे कि इंसान के उंगलियों के निशान. नाइन्थ, अ रैबिट कैन सी व्हाट्स बिहाइंड इट विदाउट टर्निंग इट्स हेड. मीन्स एक खरगोश अपने पीछे देख सकता है कि कौन है बिना अपना सर घुमाए. टेंथ, स्नेक्स स्मेल थ्रू देयर टंग. मीन्स सांप अपनी जीभ से सूंघते हैं. 11th, a mosquito lives for only 24 hours. मीन्स एक मच्छर सिर्फ 24 घंटे जीवित रहता है. 12th, pigs cannot see up in the sky. मीन्स सुअर आकाश की तरफ नहीं देख सकते. 13th, an elephant weighs about 120 kg at birth. मीन्स एक हाथी के बच्चे का जब जन्म होता है उसका वजन लगभग 120 किलोग्राम होता है. 14th, रैबिट्स टीथ नेवर स्टॉप ग्रोइंग. मीन्स खरगोश के दांत कभी भी विकसित होना बंद नहीं होते, बढ़ते जाते हैं हमेशा. एंड द लास्ट बट नॉट लीस्ट, 15th, a lion's roar is so powerful that it can be heard from 8 kilometers away. मीन्स एक शेर की दहाड़ इतनी शक्तिशाली होती है कि 8 किलोमीटर दूर से सुनाई देती है. थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स. प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब आवर चैनल and don't forget to press the notification bell.